हेलो, वेलकम टू माय ब्लॉग। भाई, एक बात कहना चाहता हूँ आप लोगों से। मेरे एक गांव था, जो गांव है, तो उस गांव में मैंने एक मंदिर था, शिव मंदिर। उसके लिए मैंने एक मुद्दा उठाया था काम के लिए, जो काम काफी दिन से कंप्लीट नहीं हुआ था। तो उसलिए मैंने बोला था लोगों को जगाने के लिए, किसी को मेरा नीचा नहीं दिखाना था। मेरे उस शिव मंदिर पे काम चालू करवाने के लिए मैंने ये वीडियो बनाई थी। तो कुछ विरोधियों ने मेरे पास, मतलब ये धमकी हुए कॉल किए गए हैं और बोला गया है कि इस मंदिर पर वीडियो बनाना बंद कर दे, और ज्यादा ही अगर तू हिम्मती हो रहा है तो अपने घर से बना ले। यहाँ तक कि मुझे बोला गया है। तो इतना मैं कहना चाहता हूँ भाई कि मैं अपना कार्य बंद नहीं करूंगा। जो करना है कर लो, क्या कितनी भी धमकी दे दो, चाहे थाने से लगवा लो, चाहे चौकी से लगवा दो। और मुझे इन धमकियों से कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मैंने जीवन में धमकी ही सुनी है। तो इतना ही कहना चाहता हूँ कि मैं अपनी जिस काम को कर रहा हूँ उसको मैं करूंगा, जिसमें दम हो सो रोक ले। जय श्री राम, हरे महादेव।